नमस्कार. आपण आहोत उत्तराखंड येथील कोटद्वार येथील गढ़वाल जिल्ह्यामधील अत्तार सिंग या अत्यंत मोठे असे इथले बीकीपर्स आहेत आणि त्यांनी खूप मोठ्या प्रमाणात इथल्या आग्या मधमाशांवरती त्याचबरोबर इथं जे पाळीव मधमाशा आहेत ॲपरी जे आहेत त्यांचा मध हे मोठ्या प्रमाणात कलेक्शन करतात आणि खूप चांगल्या पद्धतीचं काम सुरू आहे. ऑर्गॅनिक मध म्हणून त्यांचा जो मध आहे तो इथं खूप प्रसिद्ध आहे आणि उत्तराखंड ऑर्गॅनिक सर्टिफाईड एजन्सी यांच्यामार्फत त्यांनी या मधाला ऑर्गॅनिकचा दर्जाही दिलेला आहे. तर मी अत्तार सिंग साहेबांना विनंती करतो की त्यांनी या सगळ्या मधाबाबत आमच्या महाराष्ट्रातल्या बीकीपर्सला माहिती द्यावी. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उत्तराखंड में जो हम एक कोटद्वार में आए हैं और यहाँ के एक बीकीपर्स जो है जिनका नाम है अत्तार सिंह, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है. तो उनको एक गुजारिश है कि वो अपनी जो ये सक्सेसफुल स्टोरी है जो बहुत कम समय में उन्होंने एक 15-20 साल में अपना एक खुद का एक शिवालिक हनी जो यहाँ इंट्रोड्यूस किया है और महाराष्ट्र के या सिर्फ महाराष्ट्र में नहीं है पूरी दुनिया के और भारत के कुछ भागों में इलाकों में यहाँ का उनका ऑर्गेनिक हनी सेल हो जाता है. तो इसके बारे में हमें कुछ बताइए कि आपकी इतनी अच्छी शुरुआत कैसे हो गई और ये हनी के क्षेत्र में आप कैसे आ गए. वैसे जो मेरी जो शुरुआत हुई है वो 96 से हुई है और मैं CBITI पुणे से ही पास आउट था. मैं 95 की बैच का था वहाँ पे और फिर उसके बाद 96 से मैंने उत्तरांचल में मधुमक्खी पालन का काम स्टार्ट किया था और फिर तब हमने देवभूमि हनी जो था वो शुरुआत किया था. और जो शिवालिक नेचुरल प्रोडक्ट है ये 2008 से हमने स्टार्ट किया है और यहाँ पे हम जो है वाइल्ड जो फॉरेस्ट है जो जंगल से हम हनी इकट्ठा करते हैं उसको हम कलेक्ट करते हैं और प्रोसेस करके यहाँ पे इंडिया में काफ़ी सारे जो बायर्स हैं उनको हम सप्लाई करते हैं. दूसरा जो है गढ़वाल से भी हमारे पास कलेक्शन आती है जो कि शिराना का है, वो भी हम कलेक्ट करते हैं. तो हमारे पास ऑर्गेनिक में 2 ब्रांड हैं, एक तो वाइल्ड फॉरेस्ट है और एक हिमालयन मल्टीफ्लोरा है. इनको हम प्रोसेस करके बहुत सारी कंपनियां जैसे ऑर्गेनिक इंडिया है, अंडर द मैंगो ट्री है, 24 मंत्रा है, प्रो नेचर है और या NCR में बहुत सारे हैं या जयपुर में है कुछ कंपनियां हैं, उनको हम सप्लाई करते हैं. जी, बहुत ही अच्छा बात ये है कि यहाँ के जो किसान हैं, यहाँ के जो लोग मजदूरी करते हैं उनको इन्होंने बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट दे दिया है. तो मुझे लगता है कि ये जो हमारे आदिवासी बांधव है या जंगल में रहने वाले लोग हैं जो ये हनी का कलेक्शन करते हैं उनको एक रेट देकर उन्होंने ये बहुत अच्छा काम शुरू कर दिया. पर मुझे सर बताइए कि ये पूरे साल में कितना हनी आप कलेक्शन करते हैं और इसका प्रोसेसिंग और इसका जो पूरा प्रोसेस है वो थोड़ा बताइए. जैसे हमारा जो सीज़न स्टार्ट हो जाता है लास्ट वीक ऑफ दिसंबर से हमारे यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है और फर्स्ट वीक ऑफ जून तक हमारे यहाँ पे कलेक्शन चलती है. और इसमें जो फॉरेस्ट में है ज़्यादातर मल्टीफ्लोरा है, जैसे यहाँ पे करंज है, नीम है, जामुन है, कड़ी पत्ता का है, बन तुलसी है, तो यूकेलिप्टिस है. ये सारा का सारा हनी हम यहाँ पे हमारे पास आता है. और जैसे वहाँ पे कलेक्टर हैं जो जंगल से इकट्ठा करते हैं उनके द्वारा हम उनको ड्रम्स देते हैं. वो हमारे ड्रमों में भरने के बाद वो हनी हमारे पास आ जाता है. फिर भी हम उसको फिर एक टेस्ट करते हैं, अपनी लैब हमारी उसको टेस्ट करते हैं. जो भी फिजियोकेमिकल टेस्ट हैं उनको हम टेस्ट करते हैं और उसका एक लॉट बना देते हैं जो कि हमारा 20 टन और 25 टन के बीच में एक लॉट होता है. फिर उसको अगर हम चाहें तो बाहर से किसी थर्ड पार्टी टेस्ट कराना है, इंटरटेक से कराना है या SGS से या TUB से टेस्ट कराना है, उससे हम उसको टेस्ट करा देते हैं और फिर वो हमारे पूरा का पूरा एक बैच बन जाता है. फिर हम उसको प्रोसेसिंग करते हैं और जो पार्टियों की डिमांड होती है, किसी को अगर बॉटल में चाहिए तो जैसे 250 ग्राम्स और 500 ग्राम्स में हम देते हैं या किसी को बल्क में 70 किलो में या 300 किलो का ड्रम में चाहिए तो उसमें हम उनको दे देते हैं. एक लक्षात घेतलं असेल की आपण महाराष्ट्रामधील पुण्यामध्ये आपले केंद्रीय मधुमक्षिका पालन केंद्र आहे आणि या ठिकाणी 1995, 94, 95ला अत्तार सिंग यांनी प्रशिक्षण घेतलं आणि त्या माध्यमातून उत्तराखंडामधील देहराडून येथील अत्तार सिंग यांनी पुण्यामध्ये प्रशिक्षण घेतलं आणि आज ते 200 ते 300 टन
एवढ्या मधाचं प्रोसेसिंग करून मोठ्या प्रमाणात विक्री करतात. आपण महाराष्ट्रामध्ये हे केंद्र सरकारचं मधमाशा पालन प्रशिक्षण केंद्र आहे आणि या ठिकाणी येऊन हे सगळं प्रशिक्षण घेऊन आज उत्तराखंडमधील शेतकऱ्यांना, बेरोजगार लोकांना खूप मोठ्या प्रमाणात त्यांनी मदत केलेली आहे. तर ही एक अत्यंत प्रेरणादायी गोष्ट आहे की आपल्याला महाराष्ट्रातील लोकांनी या सगळ्या प्रशिक्षणाचा आणि तिथल्या या सोयीसुविधांचा उपयोग करून अशा काही नवीन उपक्रम सुरू करता येऊ शकतो. ये इसमें हमें एक बताइए कि यहाँ जो आप हिमालय के रेंज में ये सारा हनी इकट्ठा करते, कलेक्शन करते, तो इसकी क्या खासियत है कि हम ये हनी को बहुत इम्पोर्टेंट मानते हैं? हाँ, ये बहुत ज़्यादा मतलब ज़रूरी बात है, क्योंकि यहाँ पे जो ये हमारा उत्तराखंड है, यहाँ पे जैसे 64% कवर जो फॉरेस्ट कवर है, तो इसमें हर्ब्स हैं, सब्स हैं, मेडिसिनल प्लांट्स हैं। और सबसे अच्छी बात है कि हमारे यहाँ पे पूरे के पूरे 12 महीने में तीनों तरह का